सब्सक्राइब कीजिए पेट्स इन्फो चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि मेरा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। हाँ फ्रेंड्स, आज मैं मार्केट में जा रहा हूँ और वहाँ पर जाके देखेगा मतलब बार्स के लिए जो सीड्स हम लोग यूज़ करता हो तो कौन से सीड्स का क्या प्राइस चल रहा है। क्योंकि अभी मतलब गर्मी तो बहुत पड़ा है और इतना गर्मी का मौसम में मतलब क्या प्राइस है सीड्स का तो चलिए देखता हूँ। जैसे कि मैं हर महीने में मतलब अपडेट देता रहता हूँ मतलब कौन सा सीड्स का क्या प्राइस चल रहा है मार्केट में। तो इस महीने में थोड़ा लेट हो गया मार्केट में आने के लिए, तो कोई मुश्किल नहीं है। तो चलिए मार्केट में जाता हूँ और देखता हूँ क्या कुछ है। तो फाइनली आ गया मैं सीड्स का मार्केट में। और तो फ्रेंड्स देख सकते हैं चलो तो यहाँ पर रखा है सीड्स। तो पूछता हूँ किसका रेट कितना है। तो फ्रेंड्स मोटा कांगनी का जो रेट है वो मतलब पिछले महीने में जो बताया था 32 रुपीज़ करके केजी था, मतलब जो मीडियम क्वालिटी का उसका प्राइस अभी हो गया 35 रुपीज़ पर किलो का, मतलब 1 किलो का 35 रुपये हो गया जो 32 वाला था। और जो अच्छा वाला सीड्स है मतलब जिसका प्राइस था 35 रुपये वो अभी हो गया 40 रुपये करके 1 किलो का। अरे बाप रे बाप। उसके बाद जो छोटा कांगनी मतलब जो बताया था पिछले महीने में 40 रुपये करके वो अभी हो गया 45 रुपीज़ 1 किलो का। जो छोटा कांगनी जो फिंचेस वगैरह खाता है तो उसका प्राइस अभी हो गया 40 रुपये से बढ़ के 45 रुपये हो गया, बहुत बढ़ गया। तो ब्लैक सीड का जो मतलब प्राइस है वो अभी हो गया 145 रुपीज़ 1 किलो का। ब्लैक सीड का जो छोटा छोटा होता है 1 किलो का 145 रुपीज़ हो गया। और सनफ्लावर का रेट अभी हो गया 93 रुपीज़ हो गया 1 किलो का 93 रुपीज़। इसके बाद कैनेडी सीड का जो प्राइस है वो अभी हो गया 350 रुपये 1 किलो का। जो धान मतलब जिसको पैडी बोलता है उसका प्राइस अभी हो गया 25 रुपये। इसके बाद जो कुसुमदाना का प्राइस अभी है कुसुमदाना का 75 रुपीज़ 1 किलो का, जो मीडियम क्वालिटी का है 75 रुपीज़ करके 1 किलो का यहाँ पर मिल रहा है। जो बाजरा है बाजरा का रेट तो सही है, मतलब जो पहले का भी था वो अभी सेम है 25 रुपये 1 किलो का। बाजरा का मतलब सीड्स का रेट अभी पहले से मतलब थोड़ा बढ़ गया है, खासतौर पर जो मोटा कांगनी और छोटा कांगनी का जो रेट मतलब बहुत बढ़ गया है।